الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأولياء أمته أجمعين، أما بعد. بلا تلام طريقة، آپ تمام حضرات کل کے سفر سے دعا حزب المحر شریف کا تین روزہ اعتکاف کر رہے ہیں، آج دوسرا دن مکمل ہو رہا ہے. پہلے دن بڑی، جس دن آپ لوگ بیٹھے اس دن بہت تکلیف اٹھانا پڑا، میں اس کو امتحان کہہ رہا تھا کہ آپ جب غسل کر کے جو شرائط ہیں اس کے ساتھ مغرب سے پہلے بیٹھ گئے، مغرب کے بعد کھانے کا انتظام نہیں ہو سکا، یہاں کے لوگ جو پکانے والے ہیں برس ہا برس سے، جبکہ مسجد چھوٹی ایسی ڈھالی کی مسجد تھی، وہ زمانے سے ہو رہا ہے، لیکن یہ لوگ پکوان کے لیے ایسا کر رہے ہیں، کوئی ہم کوئی دولت مند آ گئے ہیں. گزشتہ سال سے پہلے پکوان ہو گیا، تین دن لوگ کھا لیے، پھر نیاز ہو گئی، ہم سے اتنی بڑی مزدوری مانگے جبکہ طے کے رسو کچھ اور تھا. ہم کوئی آپ سے نہیں پکوائیں گے آپ لوگوں سے. گزشتہ مہینے میرے ایک دوست ہیں سعید ماں صاحب، انہوں نے تین دن سے افطار پکا کے دے دی. اس سال تو انتظام نہ ہو سکا، آپ سب لوگ امتحان میں آ گئے، مغرب کے ساتھ پڑھنے بیٹھ گئے لیکن 10 بجے تک کھانے کا انتظام نہیں ہوا، جو کہ روٹی مونگ کی دال ہم بھکاریوں کی طرح منگنے والوں کی طرح پکا کے، سہری کا بھی ابھی پکا کے دے دیتے، رات میں نہیں آنا ہوتا، ٹھنڈے روٹیاں کھا لو، سالن کھا لو. 30,000 روپے منگے ہم لوگ 15-20 آدمی کے واسطے، کیسا کیسا ڈلا دیا، لیکن اس مرتبہ اچھا انتظام. پہلا دن جو سختی ہوئی، دوسرے دن اللہ نے اس کی تلافی فرما دی. حاجی سیاح سلم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے روزے کے پیچھے مولانا شرف الدین خندانی، جو مولوی شرف الدین خندانی فیام ہیں، وہاں کے منتظم صاحب مولوی چاندمانی صاحب نے وہاں کے خادموں سے کہا کہ بھائی آپ 25 آدمی ہیں یہاں پر جو بیٹھے ہیں، افطار میں 50 روٹیاں سہری میں 50 روٹیاں ڈال دیجیے، دال پکا دیجیے. بہر کے اوپر لوگوں نے قبول کیا. اب قابل ذکر بات کیا ہے، ایسا تو ہمارے گھر میں ہوا کرتا تھا لیکن یہاں پر ایسا شروع ہو گیا، جو روٹیاں ڈالے ہیں پکائے ہیں توے پہ روٹی ڈال رہے ہیں پکا رہے ہیں، اس میں ذات اللہ روٹیوں پہ ابھر رہا ہے. ایک آدھ روٹی پہ، دو پہ ایسا ہو جاتا ہے، بریانی پکاؤ بھگونے میں آ جاتا ہے، بغیر کھانا پکاؤ بھگونے میں آ جاتا ہے، اللہ اس میں لکھا جاتا ہے. اب وہاں سے مولوی صاحب نے چولہے کے پاس سے ہی ایک روٹی کی فوٹو لے کے سب کے پاس بھیج دی. آج دوپہر ہو گئی، میرے کو خبر نہیں. دوپہر میں جب فوٹو آئی اور ایک دو روٹیاں بچا کے رکھے تھے، میں پست ہمتی کمزوری بولو میں روزہ نہیں رہ سکا، ایک دو روٹیاں ایک میرے واسطے بھی رکھے تھے. دوپہر میں دیکھتا ہوں تو اس پہ زیادہ لکھا ہوا ہے، کل کی بات بھی آئی، آج بھی دوپہر میں بھی دیکھا، 25 آدمی سے 21 آدمی تو یہیں بیٹھے ہوئے ہیں، 21-22 سب کے پاس موجود تھا لیکن کوئی بولا نہیں، توجہ نہیں کیے. اب میں پوچھا آپ لوگ ایسا کیوں کرے، بولے صاحب بھوک لگی تھی کھا لیا ہم لوگ. یہ غیر معمولی واقعہ ہے، ان کو سمجھ میں نہیں آیا. الحمدللہ یہ غیر معمولی واقعہ ہے، روٹیوں پہ جو اس میں ذات اللہ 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 آ رہا ہے. تو میں آپ کو کل انشاءاللہ ہمارے پاس کا جو درس ہے، تصوف کا درس ہے، سلوک ہے، میں
समझाना चाहता हूँ, एक ज़माने से लिखना चाहता हूँ, लिख दिया हूँ, लेकिन आप लोग पढ़ने में बहुत मसरूफ़ रहते हैं। हिज़्बुल बयान शरीफ का 120 बार पढ़ना रोज़ाना कोई आसान बात नहीं है, इसलिए मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करता। आज जो लोग फारे हो गए उनको बिठा लिया, कल इंशाल्लाह असर तक आप लोग मुकम्मल कर लें, तो असर से इफ्तार से पहले तक कुछ ज़रूर ब ज़रूर मैं ज़रूरी तालीम दूँगा या समझाऊँगा। हमारे पास जो बिराज खुदा नवा हुसैनी के पीर मुर्शिद अमीनुद्दीन आला शेर खुदा, उनके वालिद और पीर मुर्शिद ख्वाजा बुरहानुद्दीन जानम रहमतुल्लाह ताला अलैह भी, जब हुई उर्दू ज़बान जब शुरू हुई तो सबसे पहले इन्हीं की तहरीरें हैं लिखनी, इससे पहले कोई नहीं लिखा। वंदनवास से बताते हैं लेकिन उसमें बड़े मामलात हैं, बहसें हैं। तो उनकी जो इबारत है मैं दो तीन किताबों में लिख चुका हूँ, फिर से दोहरा दूंगा। क्या करना है सुलूक तुम्हारा, चलते फिरते अल्लाह अल्लाह बोलना, उठते बैठते अल्लाह अल्लाह बोलना, रोटी पकाते वक्त अल्लाह अल्लाह बोलना, रोटी बेलते वक्त अल्लाह अल्लाह बोलना, रोटी सेकते वक्त अल्लाह अल्लाह बोलना, रोटी तोड़ते वक्त अल्लाह अल्लाह बोलना, रोटी चबाते वक्त अल्लाह अल्लाह बोलना, निवाला बनाते वक्त अल्लाह अल्लाह बोलना, निवाला निकलते वक्त अल्लाह अल्लाह बोलना, पानी हाथ में लेते वक्त अल्लाह अल्लाह बोलना, पानी पीते वक्त अल्लाह बोलना, हर घूंट पे घूंट घूंट पे अल्लाह अल्लाह बोलना। अरे भाई मुँह में निवाला है फिर अल्लाह अल्लाह कैसा बोलेंगे, वो हम सिखा देते हैं, थोड़ी देर में सिखा देंगे इंशाल्लाह। एक सुलूक जो दुनिया में मशहूर हुआ, आज जिसका चर्चा है दुनिया में शोहरत है, वो तनज़्ज़ुलात सिखता है। हज़रत शेख मोहियुद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनको शेख अकबर कहते हैं, तनज़्ज़ुलात सिता मशहूर है। इस तनज़्ज़ुलात सिता में जो बात है एक दो जुमलों में शायद बोल सकूँ, अगर ना अहली से ना बोल सकूँ तो फिर देर क्यों बोलूँगा। ये है, आप ये हदीस शरीफ सुने हैं कि शबे बरात 15वीं शब शाबान की, हदीस शरीफ बहुत मशहूर है, अल्लाह ताला शबे बरात को लैलतुल बरात को अपनी शान के मुआफ़िक पहले आसमान पर नुज़ूल फरमाता है बेशक, और सुबह तक मुनादी यानी निदा करने वाला पुकारने वाला पुकारता है, कोई जो मुझसे मग़फ़िरत तलब करे तो माफ़ कर दूँ, हर कोई रोज़ी तलब करे तो मैं उसको रोज़ी दे दूँ, तो कोई बीमार है शिफा तलब करता है शिफा दे दूँ। ये नुज़ूल का लफ्ज़ आया है हदीस में, अल्लाह ताला नुज़ूल फरमाता है, उर्दू में उतरना, आसमान अव्वल पर नुज़ूल फरमाता है, कैसा उसकी शान के माफ़। तो तनज़्ज़ुलात सिता जो है ये अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम को पैदा फरमाया ज़मीन पर भेजा, तो अल्लाह ताला ने जो तजल्ली हज़रत आदम पर फरमाई और हज़रत आदम को और अता फरमाया, वो उसकी जो तजल्लियात का तनज़ुल है वो छः हैं, ये बताते हैं ये शेख मोहियुद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये फ़ुसूसुल्हिकम है, फ़ुतूहात मक्किया है इसमें। मेरे पीर मुर्शिद वालिद गिरामी हज़रत सैयद इस्माइल सबिल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह ने आइन हिज़्बुल्लाह में लिखा है कि मुबतदी बिगनर को मुंतही लोगों के बुजुर्गों की किताबें ना पढ़ बहक जाएगा, समझ नहीं सकेगा। तो आज कई सिलसिले हिंदुस्तान में हैं बाहर हैं, हिंदुस्तान में तो एक दो जगह मशहूर है, नाम है नाम देते स्वाद में मेरे से पहले बोलते हैं ना, ऐसी माज़ अल्लाह तालीम देते हैं
पीर को खुदा समझो, पीर को रसूल समझो, अस्तगफिरुल्लाह, खुद को पीर समझो, खुद को खुदा समझो, खुद को रसूल समझो, ऐसी माशाल्लाह तालीम देते हैं। ये तनजुलात सित्ता को बगैर समझे पढ़ने से पता चलता है। लेकिन हजरत ख्वाजा अमीनुद्दीन आलम शेर खुदा के वालिद हजरत ख्वाजा बुरहानुद्दीन जानम ने इस नज़रिए के मुकाबले, इस तालीम के मुकाबले, यानी अल्लाह ताला का नुज़ूल फरमाना से हट कर ये बहसी तरफ कर दिया। अलबत्ता बंदे को इस जिस्मा, ये मिट्टी का जो जिस्म है, यहाँ से अपने सिफात बंदगी, सिफात इंसानियत, इसकी मजमूआ सिफात को किस तरह पाक करके अल्लाह का खौफ हासिल करे, अपने आप को फना, पहला दर्जा, दूसरा दर्जा, तीसरा दर्जा, पांचवा दर्जा। तो आपके जो इरशादात हैं वो किताबें लिखी हुई हैं, वो पांच पांच सफ़े का, तीन तीन सफ़े का रिसाला है, पांच रिसाले हैं। एक का नाम है इरशादनामा शरीयत का, दूसरा है इरशादनामा तरीकत का, तीसरा है इरशादनामा मारिफत का, चौथा है इरशादनामा हकीकत का, और पांचवा है इरशादनामा वाहिद का, या वहदतुल वजूद था या वाहिद। क्या है, आप अपने आप को फना करते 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 कैसा पहुँचे हैं, ये हमारे पास फनाइयत की तालीम है, जिससे बंदा अपने आप को मट्टी में मिला देता है, अनानियत का दावा नहीं कर सकता है। मैं इस तालीम का पहला जो भी हिस्सा है कल समझाऊँगा, इसमें सख्त तरीन, मुश्किल तरीन जो इरशादनामा है, इरशादनामा शरीयत का, उस पर चलना कैसा है, बहुत आसान ज़रूर है, लेकिन ज़िंदगी सिर्फ हो जाती है, कोई अक्सर लोग बहुत जल्द ही पहुंच जाते हैं। मैं कल इस पर बात करूंगा, ये मदरसे सूफिया है, आपके कैमरे को घुमा के हमारे तस्वीर खानों को बताइए कि लोग इसमें बैठे हुए हैं, ये आर्ट मशीन इधर लेफ्ट पे, आठ राइट पे, और चार इस तरफ, 12 तस्वीर खाने नीचे हैं, 10 कमरे, एक ही आदमी बैठ सकता है, एक ही आदमी सो सकता है, जो यहाँ पर रियाजत करे, जब सोने का वक्त आए तो वो सोना चाहे तो ऊपर चला जाए, ये सब इंतजाम किए गए हैं। मुझे बहुत खुशी है कि आप लोग मेहनत कर रहे हैं, बहुत से लोग सूरह फातिहा की भी ज़कात दिए हैं, रियाजत कर रहे हैं, सूरह नास की दिए हैं, सलाम कौलम से लोग हैं, अभी ज़ुबैर पढ़ रहे हैं, और यहाँ तकरीबन जितने लोग हैं कैंसर का इलाज कर रहे हैं, नाकाबिल इलाज, ला इलाज। एक तो इसमें ऐसा शेर है गाँव पर बैठा कि वो तो शुगर का इलाज कर देता है, खुद पहले उसका अपना हो गया, खाने से पहले 550 उसकी शुगर होती थी, खाने से पहले बाद का क्या हाल होता है, अल्लाह ने उसको बिल्कुल पाक कर दिया। वो हस्बे मामूल डॉक्टर्स के पास चेकअप कराने गया तो डॉक्टर चेक करके बोले तेरे को शुगर है ही नहीं, नॉर्मल है। फिर चार पांच चेकअप करके बोले तेरे जिस्म में कोई बिरयानी, कोई बीमारी ही नहीं है। यहाँ जितने बैठे हैं मासूम चेहरे, ज़रा इसके भी लोगों को बताओ, नजर हो जाएंगे, मैं पूरों की नज़र उठा ले रहा हूँ, मैं परेशान हो रहा हूँ। यहाँ तालीम दी जा रही है, कैंसर का इलाज, ला इलाज कर रहे हैं, मैं ना डेढ़ महीना, दो महीने से कोई क्रॉस ही नहीं करा, बाद तो अपने घर के भाई बहनों से शुरू करे, बाद नज़दीक वालों से शुरू करे, यही बोलते रहा शुगर का करो और आपके कैंसर का करो, जिन शैतानों का चक्कर रखो, ऐसे हजार आमिर मिल जाएंगे,
हर शहर में एक दो पक्के आमिर तो मिल ही जाएंगे, लेकिन एक बंदे खुदा सामने बैठा हुआ है। मैं बोला हर चीज का इलाज कर सकते हैं, कभी जरूरत न आए तो कर दो। तो एक ऐसी औरत, बीमार औरत, आसिफजदा, जो खाना नहीं खाती, पानी नहीं पीती थी, मोरी में जाके मोरी में हाथों से पानी पीती थी, मोरी में की गंदगी खाती थी, खाना नहीं खाती थी, ऐसे का इलाज कर दिए। एक से बड़े एक है लामिया, बहुत अच्छा रखा है यहाँ पे। मैं सिर्फ डर के मारे नहीं बता रहा हूँ, लोग ना सोने देंगे, ना बैठने देंगे, ना खाने देंगे लोग, कोई किसी से कुछ लेता नहीं देता नहीं, और आके सिर पे गिर जाएंगे लोग, परेशान कर देंगे। लेकिन वक्त तो आ गया है कि डिक्लेयर कर दिया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग पास इस प्रवेश शरीफ जो 3 साल से 5 साल से पढ़ रहे हैं, आप लोग अब दूसरों को पढ़ाने के मैं इजाज़त देता हूँ, पढ़ाइए। और एक दो आदमी जो बचे हुए हैं, इसी साल आए हैं या कुछ है, कुछ कमी है, वो उनको पर्सनल बोल दूँगा। मगरिब की अज़ान हो रही है, हमारे पास भी अज़ान होती है, इनको इफ्तार करने का मौका दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।